अफ्रीकन देश मोरक्को में एक घातक भूकंप आया है जिसकी चर्चा मोदी जी ने G20 समिट में भी की थी। मोरक्को के माराकेश शहर के पास ही भूकंप का एपिसेंटर था। माराकेश शहर पर्यटन के लिए बहुत ही फेमस है और अभी तक भूकंप से वहां पर 2000 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं। मोरक्को एक मुस्लिम बाहुल्य देश है और यहाँ पर हिस्टोरिकली भूकंप तो आते नहीं हैं और ये भूकंप काफ़ी अनप्रेडिक्टेबल था। जियोग्राफिकली यहाँ पर काफ़ी अर्थक्वेक आने चाहिए बट कभी भी आए नहीं है, जिसकी वजह से सभी साइंटिस्ट हैरान हैं ये भूकंप की वजह से, और यहाँ पर शासन व्यवस्था भी इसी वजह से असहाय नज़र आ रही है। मोरक्को ने अभी तक किसी भी एड की मांग दुनिया से नहीं की है, तो जब वहाँ से एड की कोई भी कॉल आएगी तो भारत तो मदद ज़रूर ही करेगा।